साउंड इफेक्ट्स ये एक ऐसी चीज है कि ये अगर हमारे वीडियो में ना हो तो हमारा वीडियो बिल्कुल फीका फीका लगता है, और अगर हमारी वीडियो में जैसे ही साउंड इफेक्ट्स आ जाता है तो लिटरली ये हमारी वीडियो में चार चांद लगा देता है, कुछ इस टाइप से। तो अब मैं आप लोगों को ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपका और मेरा एक एक मिनट कितना कीमती है। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स को एक एक करके सुनाता हूँ, जो एल ग्रो, रिकॉर्डिंग वाईटी, स्टेप ग्रो एंड मैं भी अपनी सारी की सारी वीडियोस में यूज करता हूँ। पहले आप इन सभी साउंड इफेक्ट्स को सुन लीजिए और फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। ओके, तो चलो सुनाता हूँ। ओके, तो गाइज आप लोगों ने सभी साउंड इफेक्ट्स को सुन लिया होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इन सभी को डाउनलोड कैसे करना है। तो गाइज इसके लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर आ जाना है। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको मिल जाएगा साउंड इफेक्ट्स। सिंपल आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है।